वेलकम बैक टू माय चैनल TCD द कुकिंग डायरीज। आपको बता रही हूँ मैं अदरक की एक रेसिपी जो सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है अदरक, और जिससे ना इसको खाने से हमारी खांसी कफ जो कोल्ड वगैरह है वो सारा हमारा ख़त्म हो जाता है। इसके लिए मैंने यहाँ पर जो है 100 ग्राम के करीब अदरक लिया है, 4 आंवले लिए हैं और एक जो है कच्ची हल्दी लिए, और इसको अब मैं इस पे रख कर भून लूँगी। गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी है। सारी चीज़ों को हम अदरक को और हल्दी को और आंवले को अच्छे से हम उलट पुलट कर सेक लेंगे। यहाँ देखिए हमारा अदरक और आंवले और हल्दी जो है भुन चुकी है। थोड़ी सी ये जो अदरक है थोड़ा सी कसर, इसको भी और मैं पलट के इसको सेक लेती हूँ। और अभी ये जो हल्दी आंवले ये सब हम एक पानी में डाल देंगे, एक बाउल में। सारी चीज़ों को हमने पानी में डाल दिया है। उसको हम अच्छे से इस तरह से मसल के धोएंगे ताकि जो इस पे कालापन है वो सही साफ निकल जाए। यहाँ पर मैंने आंवला, हल्दी और अदरक को जो है छलनी में रख दिया है धोकर, ताकि इसका पानी जो है वो निथर जाए। और उसको मैं थोड़ा सा जो है कपड़े से, किचन टॉवल से इसको पोंछ लूँगी ताकि इसका जो पानी है वो पूरा सूख जाए। और हमने 15 से 20 मिनट में जो है हमारे आंवलों को भाप दे ली और आंवले हमारे गल गए अच्छी तरह से। देखिए इस तरह से। तो हम इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद सारे आंवले की गुठलियाँ हम निकाल लेंगे। अब जो है हम जो आंवले और हल्दी और अदरक को कद्दूकस कर लेंगे अच्छे से। तो कद्दूकस करने के बाद बताती हूँ आपको मैं क्या करना। यहाँ पर मैंने हल्दी और अदरक और आंवले को कद्दूकस कर लिया है। अब मैं एक पैन लूँगी और उसमें ये सारी चीज़ें को ऐड कर दूँगी। ये सारी चीज़ें पैन में डाल के उसको ढक के रख दिया है। और हम गैस की फ्लेम ऑन कर देंगे और इसको सिम आंच पर कम से कम 5 से 7 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से गल जाएं। कुछ लोग इसको है ना घी में भूनते हैं, लेकिन मैं घी का यूज़ नहीं कर रही, क्योंकि क्या होता है कभी कभी घी जो है बलगम बनाने का काम करता है, वो जो हमारे हलक को कभी कभी जकड़ भी लेता है घी। इसलिए है ना आप घी को अवॉइड ही करें। घी की जगह बिना घी के इसको मतलब गलाएं। अब यहाँ हमारे आंवले ठंडे हो गए हैं। इस आंवले की हम सारी गुठलियाँ अलग कर लेंगे। ये हमारे तीनों चीज़ें अच्छे से गल गई हैं और जो इसमें एक्स्ट्रा पानी था वो भी जो सूख गया है। ये अच्छे से ये चीज़ें दबाने के पता चल रहा है कि ये गल गई हैं। अब हमें क्या करना है, हमने यहाँ पर गुड़ लिया है। जैसे जितना ये हमारा मटेरियल था अदरक हल्दी गुड़, इससे मैंने हल्दी और आंवला इससे डबल क्वांटिटी में, मतलब ये 100 ग्राम अगर ये सामान था हमारा हल्दी अदरक, तो ये मैंने 200 ग्राम जो है गुड़ लिया है। अब इसको मैं इसमें ऐड कर दूंगी गुड़ को। गुड़ को डालने के बाद हम इसे चलाएंगे अच्छे से। गुड़ को इसको मिक्स करेंगे इन चीज़ों में। फ्लेम इसकी हमें लो रखना है गैस की। यहाँ पर हमने इसको सिम आंच पर पकने के लिए रख दिया है। कम से कम हम इसको 5 से 7 मिनट हम गुड़ को पकने देंगे। फ्लेम हमें इसकी लो ही रखनी है। जो है 4 से 5 मिनट तक के लिए हमने सारी चीज़ों को गुड़ के साथ हमने पका लिया है। बस हमें फ्लेम इसकी लो ही रखनी है, हाई नहीं करनी है, तो ये कड़क हो जाएगा। नहीं तो ये हमारा
कप सिरप। देखिए अब हमने क्या करना है, इसको अच्छे से इस तरह से प्रेस करना है, दबाना है ये सारी चीज़ों को, ताकि जो है गुड़ में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और फ्लेम हमें अभी इसकी लो ही रखनी है जब तक हम इसको मिक्स कर रहे हैं 2-3 मिनट के लिए, जब तक हमें इसे पकाना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहें तो इसको अगर बच्चों को खाने में परेशानी हो या कुछ हो तो इसको ठंडा करने के बाद आप इसको मिक्सर के जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लें। तो जो छोटे बच्चे होंगे ना, वो उनके मुंह में क्या होता है, बड़े तो खा लेते हैं लेकिन बच्चे नहीं खाते, उनके मुंह में ये अदरक वगैरह के पीस आते हैं तो वो उन्हें अच्छा नहीं लगता ये चीज़ें खाने में। आप इसको पीस लेंगी ना, ब्लेंड कर लेंगी, तो ये बच्चे आसानी से इसको खा लेंगे। देखिए हमने सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली हैं और हमारी जो है कप सिरप रेडी हो गई है। आप लोग भी इसको ट्राई करिएगा। इसको एक ठंडा करने के बाद इसको एक जार में डालकर आप इसको जितनी भी अभी सीज़न है, विंटर सीज़न, इसमें आप जो है रख सकती हैं, ख़राब नहीं होगा ये बिना फ्रिज के। और रात में सोते टाइम आप बच्चे, बूढ़े, जवान जो भी हैं, सारे लोग इसको है ना 1 चम्मच रात में सोते टाइम 1 चम्मच खा लें और बस इसको खाने के बाद पानी नहीं पिए तो आपकी कैसी भी खांसी है, ज़ुकाम है, सर्दी है, सारी चीज़ें आपकी छूमंतर हो जाएंगी। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आप लोगों को ये मेरी रेमेडी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल पे अगर नहीं हुए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू। यहाँ पर मैंने आंवलों को पीस लिया है, जार में डाल के इस तरह से बारीक पेस्ट बना लिया है।